من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على أعظم إحسانه ونير برهانه ونوام فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب فاعبد بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص صلوات سال ہجری کا پہلا دن ہے اور آغاز ماہ محرم پر جس طرح احباب قیام عزا کے لیے جوق در جوق جمع ہوتے ہیں حزب سالہائے ما سبق اس سال بھی الحمدللہ جمع ہے اور میں اراکین بزم حسینی کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی مسلسل مساعی سے ہم کو اس منزل تک پہنچایا کہ ہم آج خالق دین و حال میں اکیسویں سال کا آغاز کر رہے ہیں
یعنی 20 سال کامل یہاں ان مجلسوں کو گزر چکے. اور یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم نے بھرپور کوشش کی یہاں یا نصر پارک میں کہ احباب جمع ہونے والے ایک دلی کے ساتھ جمع ہوں اور اتحاد نظر کی کوشش کریں. اس لیے کہ بنیادی گفتگو جو آپ کے پیش نظر ہمیشہ رہے وہ یہ کہ مجلس کسی کے عقیدے سے ٹکراتی نہیں ہے. عزا کا قیام اسلامی فرقوں میں سے کسی فرقے کے عقائد سے متصادم نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ اپنے بازار کو سنوارنے کے لیے کچھ لوگ درمیان میں کھڑے ہو جائیں اور بات کو پھیلانے کے لیے گفتگو کے رخ کو بدلنے کی کوشش کریں, اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے. ورنہ ہمیشہ یاد رکھیے, میں آج اس تمہید میں عرض کر رہا ہوں کہ مجلس نام ہے, مجلس نام ہے, قیام عظمت محمدی کا, سرکار ختمی مرتبت کی کرامت و شرافت و عظمت و کمال و عزت و فضیلت عوام تک پہنچانا اس مجلس کا کام ہے. یاد رکھیے اور پھر یاد رکھیے کہ یہ کام جب شاہی سے نہ ہو سکا تو اس کام کو مظلوموں نے انجام دیا. آپ نے ملاحظہ کیا, شاہی تو اپنی بقا کی فکر رواداری کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے ایک ایسے دین کی تیاری کی فکر میں تھی جہاں سب سے مل جل کر زندگی بسر کی جا رہی, اور چونکہ رعایا میں سب قسم کے طبقات ہوتے ہیں اس لیے کسی کا دل نہ دکھے, شاہی نے تو یہ صورت اختیار کی. اور پھر ظاہر ہے کہ جب مفاد ذاتی پیش نظر ہو تو ملت و دین و مذہب کے اس اساس پر کس کی نظر جاتی ہے کہ جہاں صرف اور صرف ایک ہی شخص کے احترام سے گفتگو ہے,
कि अगर दिन रात उसके एहतराम से गुफ्तगू करे तो शाही का वकार बातिल हो, शाही का वकार खुद न रहे। इसलिए इस्लाम के नाम पर जितनी बादशाहियां कायम हुई उन्होंने अजमत खत्मी मर्तबत का लिहाज नहीं रखा और एहतराम पैगंबर आखिर उस जमान पर नजर नहीं की। और सिर्फ इसलिए कि वो सर जो बादशाहों के आस्थानों पर झुकते, बादशाहों ने नहीं चाहा कि उन सरों को उन आस्थानों से हटाकर आस्थाने नबुव्वत के हवाले कर दें। इसलिए जो काम ताकत से, कुव्वत से, असाकिर से, फौजों से, मुलुकियत से, शहंशाहियत से न हो सका, उस काम को एक बंदे हक ने तहते और उसकी याद इसलिए मनाई जाती है कि अल्लाह को वाकई वो अमल पसंद आए, अल्लाह को वो अमल पसंद और ऐसा पसंद आए कि जहां पता यह है कि बंदगी अपने इखलास के कमाल पर है और जहां इखलास से बंदगी कामिल हो वहां माबूद की मर्जी भी ये होती है कि जिस बंदे ने मेरी मर्जी पर चलते हुए अपनी बज़ाहिर दुनियावी जिंदगी को तमाम कर दिया हम कयामत तक अब उसकी जिंदगी को बाकी रखें ताकि दुनिया हर मौके पर उसका नाम लेती रहे। जमाना तगयुरात की नजर हो रहा है, जमाना मुसलसल बदल रहा है, जमाना इनकलाबात से दो चार है, जमाना कभी इस रास्ते पर चलता है कभी उस रास्ते पर चलता है, जमाना कभी इस कायद के पीछे है कभी उस कायद के पीछे है, मगर इखलास से बंदगी जब कामिल हो जाता है तो फिर जमाने को मजबूर हो जाना पड़ता है कि हर साल इधर मुहर्रम का चांद देखा तो वही याद आया जिसने अपने आप को राह मौला में कुर्बान कर दिया। अजीजान ग्रामी ये मुख्तसर सी तमहीद पेश नजर रहे कि मजलिस का मकसूद वाहिद खत्मी मर्तबत की अजमत और उनके एहतराम को बाकी रखना है और यही हमारा मुद्दा और यही हमारा मसलक है। इसलिए कि यूं तो हर इंसान अल्लाह का बंदा है, नहीं समावात और अर्ज में जो कुछ भी है वो अब्द है, एक जर्रा भी अब्द है, चांद सूरज भी अब है, इन कुल मन से समावाती बलार जमीन व आसमान में जो कुछ भी है इसके मुताल्लिक सूरह मरियम ने कहा कि सब अब्द बने हुए हैं, सब अब्दियत की मंजिल पर, मगर हम यह गवाही कभी नहीं देते
कि हम गवाही देते हैं कि सूरज अब्ध है, हम गवाही नहीं देते कि चांद अब्ध है, हम गवाही नहीं देते किसी पातशाह के मुताल्लिक कि वो अब्ध है, हम अपनी बंदगी में अल्लाह की फकत गवाही देते हैं एक ही बंदे की अब्दियत पर कि अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूं कि वो उसका अब्द, आप हम भी अब्द, नमाज हम पढ़ रहे हैं, गवाही उसकी अब्दियत की दी जा रही है। बिल्कुल उसी तरह अज़ा में मजलिस में आप मौजूद हैं, मगर सिर्फ ख्याल उस अजमत का है, उस एहतराम का है, उस एहतराम का है, उस अजमत का है जो उस ज़ात गरामी के लिए मखसूस है। इस तमहीद पर अगर नजर है तो अजमत तो एहतराम खातम, अजमत तो एहतराम खत्मी मर्तबत, यही है कि उनके पैगाम की हिफाजत की जाए, यही है कि उनके पैगाम की हिफाजत की जाए, यही है कि उनके इरशादात की तामील की जाए, यही है कि उनकी बसीरत को अपने लिए लायह अमल बनाया जाए और जो रास्ता उन्होंने बतलाया है उस पर चलने की तौफीक अल्लाह से मांगी जाए। सबसे बड़ा मसला, सबसे अहम मसला, सबसे अहम पैगाम तौहीद इलाही है। मजलिस का मकसद यही है कि तौहीद इलाही अपने कमाल तकदीस और तनज्जुह पर रहे। मेरे अल्फाज पर गौर कीजिए, मुमकिन है कोई लफ्ज जरा सा सकील मालूम हो तो मैं उसको बात के जुमले में दुरुस्त कर दूं। मुमकिन है कि तंजीह की मंजिल पर तौहीद दिलो दिमागे इंसानी में पूरी तरह ना आ सके, मगर अगर हतमी मर्तबत का एहतराम मकसूद है तो पहली फिक्र तौहीद की हो, पहली फिक्र मौहीद। और मैं अर्ज कर चुका कि मजलिस उस एहतराम को बाकी रखने के लिए है। अब उसका सबूत दे रहा हूं वो ये कि अल्लाह को चाहने वाले बंदे, अल्लाह को दोस्त रखने वाले बंदे, अल्लाह के लिए सब कुछ लुटा देने वाले बंदे जब कभी दुआ की मंजिल पर आते हैं तो ये दुआ नहीं करते कि सुलेमान की हुकूमत दे दे, दुश्मनों को नाबूद कर दे, ये दुआ नहीं करते कि फुरात को काट के खेमे तक पहुंचा दे, ये दुआ नहीं करते कि करबला में दुश्मन के लश्कर को उलट दे, ये दुआ नहीं करते कि तबके आद और समूद की तरह फौज शाम तबाह हो जाए, ये दुआ नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है कि अगर दुआ करेंगे तो कबूल होगी और अगर कबूल होगी तो अभी अभी बुत परस्ती को छोड़ के आने वाले ये समझने लगेंगे कि खुदा तो इनमें कबूल कर गया। नारे कभी ये दुआ नहीं की। आप मेरे इस पूरे सिलसिले को देखेंगे
اور یہ سلسلہ جا کر ریڈیو پاکستان کی شام غریبہ کی مجلس پر ختم ہوگا، جہاں میں وضاحت کے ساتھ عرض کروں گا کہ کتنا پاس تھا، کتنا لحاظ تھا پیغام ختمی مرتبہ کا. میں آپ کی خدمت میں، آپ سب پڑھے لکھے ہیں، آپ کے پاس سب کتابیں موجود ہیں، آپ کے مدرسے اطراف یہاں اسی خالق دن ہال کے گرد گرد موجود ہیں. کسی کتاب خانے میں بتلا دوں کہ حسین نے روز عاشور بد دعا کی ہو کہ پروردگار ان کو تباہ کر، پروردگار مجھے بچا لے، پروردگار میرے بچے کو بچا لے، پروردگار میرے بھائی کو بچا لے، پروردگار میری بہنوں کو بچا لے. کسی کتاب میں بتا دیں نہیں. حسین نے جو دعا کی، آپ دعا کی منزل پر آئیں گے اور سنیں. حسین کی دعا ایک اور ایک، پروردگار تو حکم بن جا میرے اور ان کے درمیان. آپ دعا سنیں گے مجھ سے؟ فرزند رسول کی تین دعائیں ہیں روز عاشور، تو حکم بن جا میرے اور ان کے درمیان. تو آپ نے دیکھا کہ جن کو بتبا مظلومیت پسند ہے، وہ اسی لیے پسند ہے کہ وہ جانتے ہیں کہ مظلوم باقی ہے اور ظالم فانی. بقا مظلوم کے لیے، ظالم کے لیے نہیں. اس لیے طے کر لیا کہ مظلوم ہی رہنا چاہیے. چنانچہ آپ نے دیکھا، میں اعجاز کی کیا باتیں کروں، گفتگو اعجاز کی کیوں ہو؟ ہزار کروٹیں دنیا نے لی، 1330 برس ہو گئے واقع کربلا کو. 61 ہجری کا محرم، یہ 1391، اور اسی شان سے ایک ذکر چلا، اسی شان سے ایک ذکر چلا، اور یہ کہتے ہوئے چلا کہ حسین تو نے اپنے نانا کی عظمت کے لیے، اپنے نانا کے احترام کے لیے، ان کے پیغام کی بقا کے لیے وہ اقدام کیا کہ جس کو تاریخ آج تک گھیر نہ سکی، جس پر تاریخ محیط نہ ہو سکی. اور پھر اس اقدام نے کبھی ہم کو یہ موقع نہیں دیا، کبھی ہم کو یہ موقع نہیں دیا کہ کسی منزل پر بھی حسین کے لیے یہ سمجھے کہ وہ عبدیت سے کچھ بلند ہیں. وہ عبدیت سے بلند ہیں، کبھی ہم کو یہ موقع نہیں ملا. حسین عبد ہیں، عبد اللہ کے بندے ہیں. ہم نے ان کو مجلسوں میں یاد کیا تو مظلوم سمجھ کے یاد کیا، معبود سمجھ کے نہیں. آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اچھی طرح سے ذہن نشین کیجئے کہ اگر ان کی نشانیوں پر بوسے دیے تو اس اعتبار سے نہیں کہ ان کو اللہ کی بندگی میں شریک کیا، نہیں، بوسے اس لیے دیے کہ ان نشانیوں نے ہم کو اللہ تک پہنچا دیا. اگر ان دنوں میں، آنے والے دنوں میں آپ کی نگاہوں کے سامنے بھی کچھ اس قسم کی نشانیاں آئیں
तो आप ये जान लें कि ये तौहीद के परस्तारों का मजमा है, ये मुशरिक नहीं है। दुनिया यहीं से कुछ रास्ते को अलग करना चाहती है और ये बतलाना चाहती है कि ये जिक्र, ये तस्करा कहीं शिर्क की तरफ तो नहीं ले जाता। नहीं नहीं, हम मुवहिद, ला इलाहा इल्लल्लाह, मालिक चाहे तो हजार हुसैन बनाए, तवज्जो से सुनिए, खालिक चाहे तो हजार हुसैन बनाए, मगर खालिक हकीम है, कामिल को बना के फिर किसी कामिल को नहीं बनाता। उसकी कुदरत तामा ये कि जितने चाहे हुसैन बना डाले, मगर क्योंकि हुसैन बनने का और हुसैन को बनाने का एक ही मकसद कि मर्जी मौला के आगे सर तस्लीम झुका दे, और जब वो मकसद हासिल हो गया तो अब किसी की जरूरत नहीं। तो इसलिए एक आया और आखिर आया, एक आया और आखिर बनकर आया, और ऐसा आखिर बनकर आया कि इस्लाम में एक ही हुसैन, इस्लाम में एक ही हुसैन है, यानी 1330 बरस गुजर गए। शाहियां तो थी, सियासतें थी, सल्तनतें थी, रियासतें थी, नहीं बल्कि उलूम की आला तरीन मंजिलों पर फाइज होने वाले ईजादाते जदीदा और इंकशाफाते असरिया के साथ अपने नाम को चमका रहे थे। लेकिन यह हकीकत है कि जिसने भी उलूम ताज़ा में और इंकशाफात असरिया में हमारी मदद की और किसी ईजाद से हमको आशना किया, क्या कभी आपने तन्हाई में यह तय किया कि साल में एक आध मरतबा ऐसे मोहसिन का जिक्र किया करेंगे? आपको खुद नहीं मालूम कि आपकी राहत के कितने सामान हैं कि जो इन मुजदीन ने और इन ईजाद करने वालों ने आपके लिए फराहम कर दिए। लेकिन क्या ऐसा हुआ कभी कि आपने कभी किसी मौके पर किसी इज्तिमा में यह तय किया हो कि भाई इतनी हमारी मदद की गई, इतने हमको राहतों से नजदीक किया गया, आओ इनकी याद मनाएं? नहीं, न उलूम की मंजिल पर, न मआरिफ की मंजिल पर, न हकायक की मंजिल पर, न शाहीनों की मंजिल पर किसी के मुतालिक भी कौम यह तय कर ही न सकी कि हम किसी की याद को ताजा रखें। मगर वो एक ही इंसान नजर पड़ा कि जिसका तस्करा साल के आगाज पर बेअख्तियार शुरू होता है, और दुनिया ये समझती है कि आगाज पर तो मसर्रत चाहिए,
दुनिया कुछ जरा सा एक गलत अंदाजा कर रही है। मसरत गम के फलसफे में शायद अभी सोचने वालों ने यह गौर नहीं किया कि शेर होकर किसी का गम मना लेना भी एक ऐसी लामुतनाही मसरत कि उसका अंदाजा कुछ अहले दिल ही कर सकते हैं। देखिए जुमला अगर मैं समझा ना सका तो वो मेरा कसूर है। मतलब ये कि अगर आपने इस फलसफे गम मसरत पर कभी गौर करने की कोशिश की तो पता चलेगा कि कभी कभी गम को सही तौर पर मनाना अकल की ईद है। अकल की ईद तो अकल की मसरत, फिक्र के लिए एक इत्तेहाज का मकाम है, शऊर के लिए एक एहतजाज की जगह है कि हमने सही माना में गम मनाया। आप गम को मसरत से, मसरत को गम से अलग कैसे करते हैं? हफ्ते फासिल तो खैची है कि यहां तक गम यहां तक मसरत, ये दोनों साथ साथ हैं, तमाम है, हर आन है। तो बाहर किसी के हक को अदा करना और किसी के जिंदगी के बेहतरीन कारनामे को समझना और इसलिए समझना कि उससे कुछ अपनी नजात वाबस्ता है, तो ईद नहीं तो क्या है? क्या करना है? आप ये समझते हैं कि खाने पीने या रंगीन जर्क बर्क लिबास के इस्तेमाल में मसरत नुमाया होती, ये तो एक तसव्वुर होगा, मगर कभी कभी जी भर के रो लेने में मसरत। कभी उन आंसुओं के टपकने में मसरत कि जो आंसू टपक के ये बतलाएं कि हमारा एहसास जिंदा है, हम जी रहे हैं। तो आपने देखा कि इस तसव्वुर पर भी कभी आप गौर करें कि मजलिस फिक्रो तअक्कुलो शऊरो नजरो बसीरत के लिए मकाम मसरत और इत्तेहाज है कि आप कुछ लेकर उठे। वो ईद क्या जहां आप सब कुछ गंवा दें? वो ईद क्या जिसमें आप सब कुछ खो दें? अरे उस गम की कदर करो जहां खलिश गम दावत फिक्र दे, जहां खलिश गम दावत फिक्र दे। और उस खलिश गम के बाद आप ये सोचें कि हमने सही तौर पर आज इस फरीदे को अदा किया। मैं न कताबत से काम ले रहा हूं, न इस वक्त लफ्जों का कुछ ऐसा इस्तेमाल हो रहा है कि जिससे मैं सिर्फ जज्बात को भड़काने की कोशिश करूं। मैं एक साफ सही और दुरुस्त रास्ते से आगे बढ़ रहा हूं और वो ये है कि नुक्ते नजरिए
कि दुनिया अपने साल का आगाज आयशो इशरतों मसरतों लज्जतों इत्तेहाद से करती है और आप अपने साल का आगाज गमों अंदोहों अलमों मातम से करते हैं। फर्क इतना ही है, इतना ही। तो मैं सिर्फ इतना अर्ज कर रहा था कि वो आयश क्या, वो आयश क्या जहां नशे की कसरत अक्ल को खो दे। साल का आगाज हुआ, अक्ल गई, अक्ल गई। इसको आप मसर्रत समझते हैं? क्या उस मसर्रत से वो गम बेहतर नहीं कि जहां आप बैठे हुए सूरह जुमर की पहली आयत पर गौर करें और मैं उस आयत पर गुफ्तगू करते हुए आपकी राहों को अहादीस की रोशनी में और ज्यादा मुनव्वर करता चलूं और उस वक्त आप ये कहें कि हां हमने इस साल का आगाज इस तरह से किया है, इस तरह से किया है। ऐलान ये तमहीदी तकरीर है, ऐलान मजलिस के उन्वान का ये हुआ था इखलास बंदगी। अजीब गरीब उन्वान, इखलास बंदगी, यानी बंदगी अगर खालिस नहीं है तो कुछ भी नहीं है। अलाल्लाह दीनुल खालिस, अल्लाह ही के लिए दीन खालिस है। तो बंदगी के इखलास के लिए सरकार दो आलम से किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह हम क्या करें और किस तरह से रहे हक पर चले। इरशाद फरमाया सुनो, अर्ज किया बस यही, फरमाया नहीं समझो, अर्ज किया बस यही, फरमाया नहीं महफूज करो, अर्ज किया बस यही, कहा नहीं अमल करो, अर्ज किया बस यही, कहा नहीं इखलास पैदा करो। खालिस तो समाअत है, फहम है, हिफाजत है, अमल है, आखिरी मंजिल इखलास है। कमाल तौहीद ही अल इखलास, तौहीद का कमाल इखलास। इस पर मजीद गुफ्तगू हो। तौहीद का कमाल इखलास है कि इंसान उसी का हो जाए, उसी का हो जाए। अब जिस रास्ते से हो, जिस रास्ते से हो, मेरी मजाल है ये, मेरी मजाल है ये कि फरीदे हज के अदा करने वाले से ये पूछूं कि तौहीद के परस्तार कि अल्लाह मकान का भी कोई मकान होता है। मेरी मजाल है कि उस फरीदे के अदा करने वाले से ये पूछूं कि ला मकान का मकान भी हो और मकीन का तसव्वुर पर्दे से वाबस्ता हो और उसी मकान के किसी गोशे में पत्थर भी हो और कहीं किसी मकाम पर आहिस्ता आहिस्ता शाने हिलाते हुए दौड़ने का भी हुक्म हो, कहीं रुककर ज़िबह करने का हुक्म हो, कहीं अतराफ घूमने का हुक्म हो,
तो है किसी की मजान जो आसारे तौहीद से इन आमाल को हटा दे। नहीं नहीं, ये सब आसारे तौहीद है, ये सब आसारे तौहीद है, यानी इन्हीं राहों से उसको माना, इन्हीं राहों से उसको माना। खुदा मुबारक करे इस फरीजे को अदा करने वालों को और तौफीकात ज्यादा अदा करे। बड़ा फरीजा अदा किया, मगर सारे फरीजे की तफसील पढ़ डालिए तो पता चलेगा कि हर मकाम पर आपका गैर अगर कोई हो, आपका गैर अगर कोई हो तो वही आप पर एतराज करेगा, वही आप पे एतराज करेगा जो कभी कभी आप रुक कर किसी और पे एतराज करते हैं। कोई मुसलमान नहीं है तो वो क्या कहेगा, उसको क्या मालूम कि बंदगी की राहें क्या हैं, वो नहीं जान। तो इखलास-ए-बंदगी मर्जी मौला पर चलना है। अगर उसकी मर्जी है तो ये तवाफ भी है, उसकी मर्जी है तो ये लिबास नहीं है सिर्फ एक चादर है, उसकी मर्जी है तो पत्थर का बोसा भी है, उसकी मर्जी है तो रमी जमरात भी है, उसकी मर्जी है तो एक मकाम से दूसरे मकाम तक दौड़ना भी है, उसकी मर्जी है तो सब तौहीद है। नारे तलवार, माफ कीजिए मैंने कम ही खत्म थी, मुझे इससे ज्यादा कुछ अर्ज नहीं करना है। एक अजीब मंजिल पर हल्लाल मुश्किलात में दुआ की, वो दुआ आप सुने, अल्लाहुम्मा नव्विर जाहिरी बताअते, परवरदिगार मेरे जाहिर को नूरानी कर अपनी इताअत से, वो बातिनी बे मोहब्बत, मेरे बातिन को नूरानी कर अपनी मोहब्बत से, वो कल्बी बे मारिफत, मेरे दिल को नूरानी कर तेरी मारिफत, वह बसीरती बे मुशाहिदत, और मेरी बसीरत को नूरानी कर के तेरे जलाल और जमाल का मुशाहिदा कर।
परवरदिगार मेरे तमाम आजा वो जवारे को मेरे हाथ पांव को नूर अता कर। तो तलब नूर रोशनी की तलब सरासरे वजूद के लिए की जाती है कि इस्तक़लाल हो, इत्तेसाल रहे। ये इस्तक़लाल इत्तेसाल, ये एक आज मुहावरा आपकी खिदमत में आ गया, एक इस्तेलाह है, इस पर बहस कल होगी कि परवरदिगार तेरी बारगाह से मुत्तसिल रहने में इस्तक़लाल अता कर, आंखों को नूरानी बना। तो आपने देखा कि वह बंदे जो उसकी राह में रिजाए मौला को खरीदते हुए जब सब कुछ कुर्बान कर देते हैं तो आंखों में नूर आता है, उनके आजा व जवारेह में नूर आता है, उनके दिल में नूर आता है, उनके शऊर में नूर आता है, उनके फिक्र में नूर आता है। अशहदु अन्नका कुन्ता नूरन फिल अस्लाबि शामिका वल अरहामि मुतहरा लम तुलज्जिकल जाहिलियत बिअंजासिहा। मैं गवाही देता हूं कि फकत तू ही नूर नहीं है, तेरे आबाओ अजदाद में नूर था, तेरी औलाद में नूर था। अल्लाहुम्मा नव्विर बसरी, परवरदिगार मेरी आंखों में नूर अता कर, मेरी आंखों में नूर। जिक्र आंखों का है, तकरीर खातिमे पे पहुंचे। हुसैन इब्ने अली की आंखें, क्या देखा इन आंखों ने, क्या देखा इन आंखों ने। पहले ये जान लीजिए कि अगर लफ्ज हुसैन मेरी जबान से निकले तो वो तौहीद के मनाफी नहीं है, इसलिए कि अशहदु अन्नका कद अक़मत सलात, मैं गवाही देता हूं कि तूने नमाज को कायम किया है। हुसैन की आंखों ने क्या देखा, हुसैन की आंखों ने क्या देखा। मीर अनीस ने फरजंद रसूल की आंखों की तारीफ की है और मुसलसल तारीफ। सुनिए, जैसा कि मैंने अर्ज किया कि यह साल शुरू हो रहा है, उनकी सद साला यादगार को लिए हुए भी अच्छा है कि उर्दू अदब के इस मोहसिन को इस दौर में कम अज कम दुनिया फिर याद कर। मैंने इसे कहा कि हुसैन की आंखें, कहते हैं आंखों को कहिए आयन, तो आयने खता है ये, पर्दे न क्यों हो साफ कि नूर खुदा है ये, है सबको चश्मदाश के चश्मे आता है ये, बीमार खुद पर सबके मरज की दवा है, बीमार खुद पर सबके मरज की दवा है ये, सर खुश है जाम की जो उल्फत का पी गया, देखा निगाह लुत्फ से जिसको वो जी गया। हुसैन की आंखें, देखिए 53 सिफतें बयान की है अनीस ने, 53, एहसान भी, हया भी, मुरव्वत भी, कहर भी, खुद मौत भी, हयात भी, अमृत भी, जहर भी, बीना भी, नुक्ता सांझ भी, दानाए दहर भी, तस्नीम भी, खुद बेहिस भी, कौसर की नहर भी, सर शर्म से झुकाए है नरगिस रियाज में, जन्नत थवाद में यद बैजा बयाद में। सर शर्म से झुकाए है नरगिस रियाज में, जन्नत थवाद में यद बैजा
بیاض میں آہو شکارو تیرو کمادارو شیرگیر ہوشیارو نقطہ سنجو سکن پہنو دل تزیر ہوشیارو نقطہ سنجو سکن پہنو دل تزیر قبضے میں ابروؤں کی کمانے مجا کے تیر خورے دو دل فرے دو دل آوے دو بے نظیر کہتے ہیں کہ اجے منزل تھی چھٹے مصرے کی کہ جس سادہ دل کو ان کی سیاہی کی یاد ہو کیا کہنا ہے جس سادہ دل کو ناخندہ بھی اگر ہو تو صاحب سواد ہو درہ نواز زہد لقا صاحب انتیاز تناز و شرمگین و گراں خواب و سرفراز حق بین و پاک باز حق بین و پاک باز خدا ساز و سرفراز بیدار و داغ دیدہ خون بار و غم تراس گرد ان کے پھر یہ کعبہ ایمان کا طوف ہے بس ہے امیر بس نظر بد کا خوف ہے دن کے پھر یہ کعبہ ایمان کا طوف ہے بس ہے انیس یہ پورے انیس کے تمام دفاتر میں یہ صرف ایک ہی مقام ہے کہ مرثیہ کے درمیان میں انیس نے اپنے تخلص کا کام سے کام لیا یہ ایک مقام ہے بس ہے انیس بس نظر بس کا خوف ہے ربی نور بصری پروردگار میری آنکھوں کو نور سے بھر دے حسین کی آنکھوں میں نور ہے نور ہے نور نے نور کو دیکھا اپنے جت کے روزے پر پہنچا رجب کی 28 کی رات یعنی 27 کا دن گزرا حسین کے نانا لحد میں آرام کر رہے ہیں مگر احترام میں رسول کو باقی رکھنے والا حسین یہ بتلانا چاہتا ہے کہ حج کرنے والوں قیامت تک بھی حج کرنے کے بعد جب میرے نانا کے پاس جانا تو مردہ نہ سمجھنا عجیب منزل ہے آپ کو معلوم ہے جب حاجی حج سے فارغ ہوتے ہیں اور سرکار رسالت کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں تو سورہ نساء کی آیت پڑھتے ہیں کہ پروردگار میں تیرے رسول کی بارگاہ میں ہوں اور تو نے کہا تھا لو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوك واستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما تو نے یہ کہا تھا کہ جن لوگوں نے بے اعتدالی کی جو لوگ حد سے بڑھ گئے اگر وہ تیرے پاس آئیں اور اگر وہ طلب مغفرت کرے اور اگر تو ان کے لیے سفارش کرے تو اللہ کو توبہ کا قبول کرنے والا پائیں گے دیکھا آپ نے آج بھی حاجی قبر رسول پر اس آیت کو سورہ نساء کی پڑھتا ہے
कि रसूल अब भी तलब मग़फ़िरत कर रहा है उनके लिए। ये आयत पढ़ के सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। तो इस तरह से हुसैन नाना को सलाम किया और आसमान की तरफ देखा और आवाज दी कि इलाही मेरे परवरदिगार, मेरे मालिक, तू बेहतर जानता है कि मैं कौन। परवरदिगार, तुझको इल्म है कि वो वक्त आ गया जिसका मुझे इंतजार हो। फख्तर ली मा हुआ लका रिजन वले रसूल का रिजन। परवरदिगार मुझे चुन ले उस काम के लिए जिसमें तेरी और तेरे रसूल की खुशी है। अन अबनो बिनते नबीयक। परवरदिगार मैं तेरे नबी की बेटी का बेटा हूं। नाना की जरी पर सर रख के कहा, नाना क्या अच्छा होता अगर आप अपनी जरीह में मुझे छिपा ले। गिरिया गुलूकीर हुआ। हुसैन नाना को बहुत चाहते थे, नाना को बहुत याद करते थे। बचपन से हुसैन को आदत थी कभी नाना की गोद, कभी नाना के दोष पर, कभी नाना के हाथों पर। बहुत याद आए नाना तो देर तक रोते रहे और दुआ यही की कि हाजा कब्रो नबी का मोहम्मद, यह तेरे नबी मोहम्मद की कब्र है, मैं तेरे नबी की बेटी का बेटा हूं। परवरदिगार अब मुझे अपनी मर्जी पर चलने की तौफीक अता कर। वापस आए देखा बहन भी जाग रही है। कहा बहन रात भर जागती रही। उसके भाई यही सोच रही थी कि शायद आप तहैया सफर करें तो इंतजाम क्या हो। कहा नहीं बहन, हम सूरत से पहचान रहे हैं, तुम्हारी आंखें सुर्ख हो चुकी हैं। ज़ैनब तुम बहुत रोती रही। सर को झुका लिया बहन ने। कहा अच्छा बहन, अब सामान सफर तैयार हो, अब हम चले। रजब की 28 की सुबह थी कि अली की बड़ी बेटी ने सामान्य सफर को तैयार करना शुरू किया और यह तय किया कि कौन जाए कौन न जाए। यह इख्तियार ज़ैनब को हासिल था कि किसको साथ ले जाऊं। मां की जगह है ज़ैनब, कुंभे की सरदार है ज़ैनब, भाई का सुकून है ज़ैनब। हुसैन इब्न अली बाहर जाके तशरीफ फरमा हो गए। सामान बाहर आता चला, नाकों पर अजबाब बार हुए। पहले वो नाके आए जिन पर पानी से भरी हुई मशकें लदी गई, फिर वो नाके आए जिन पर कनीजों को, गुलामों को सवार किया गया, फिर वो नाके आए जिन पर अंसार और अहबाब की बीवियां सवार हुई, फिर वो सवारियां आईं कि जिन पर रसूल के नवासे के अहबाब सवार हुए, फिर बनी हाशिम की सवारियों का इंतजाम हुआ। और एक एक इस इंतजार में था
کہ ہم تو بعد میں سوار ہوں گے، پہلے نبوت کے گھرانے کی شہزادیاں تو سوار ہوں گے۔ کہ ایسے میں راضی کہتا ہوں کہ میں نے دیکھا کہ ایک ناقہ دروازے کے قریب آیا، اس ناقے کو بٹھایا گیا، پردے کو اٹھایا گیا، ایک بی بی کنیزوں کے حلقے میں نکلی۔ علی اکبر نے زانو کو خم کیا، قاسم نے بازو کو تھاما، بی بی سوار ہوئی۔ میں نے پوچھا کون ہے، کہا یہ 18 برس کے لال کی ماں ہے، ام لیلہ، ام لیلہ سوار ہو رہی۔ ناقہ آگے بڑھا، ایک اور ناقہ آیا، پوچھا یہ کون ہے، کہا یہ ام رباب ہے، شہزادی سوار ہو رہی ہے، گود میں 13 دن کا بچہ ساتھ ہے۔ ایک اور سواری آئی، اس کو بھی اسی شان سے سوار کیا، پوچھا کون ہے، کہ ام فروا ہے، حسن کی بیوہ سوار ہو رہی ہے۔ ایک اور سواری آئی، بی بی کو سوار کیا، کہ کون ہے، کہ ام کلثوم سوار ہو رہی ہے، فاطمہ کی چھوٹی بیٹی۔ راوی کہتا ہے اس کے پاس میں نے دیکھا عباس کو، کہ گلی میں آ گئے اور پکار پکار کے کہا دور دور ہٹ جاؤ، اور لوگ دور ہٹے۔ راوی کہتا ہے ایک بی بی 60 کنیزوں کے حلقے میں نکلی، حسین ابن علی کرسی سے کھڑے ہو گئے، ناقے کو بٹھایا گیا، عباس نے زانو کو خم کیا، زینب نے پاؤں رکھا، حسین نے بازو تھاما، علی اکبر نے خیمے محمل کے پردے کو اٹھایا، بی بی سوار ہوئی، پوچھا کون ہے، فاطمہ کی بڑی بیٹی زینب سوار ہو رہی ہے۔ یہ 28 سفر کا دن تھا، اور آج کے بعد اور 9 دن ہوں گے، اور اس کے بعد یہی زینب ہوگی، اور یہی سواریاں سامنے ہوں گی، اور بار بار آواز دیتی ہوں گی، آؤ عباس، آؤ علی اکبر، حسین، آؤ زینب کو سوار کرو۔